हेलो गाइज़, वेलकम टू सुप्रीम स्टेनो क्लासेस। गाइज़, आप लोग यदि एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिए होंगे तो अच्छी बात है। यदि जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया है तो वो JCI का रिक्रूटमेंट साइट पे जा कर के लॉगिन कर करके, जो कि आपका यूज़र आईडी है यानी कि जो रजिस्ट्रेशन है, ठीक है, उससे और अपने जो भी पासवर्ड आपका यदि आप चेंज किए होंगे या नहीं चेंज किए होंगे उससे आप लॉगिन कीजिएगा और डैशबोर्ड में जाइएगा तो वहाँ पे आपको ऊपर में लिख दिएगा क्लिक हियर टू डाउनलोड एडमिट कार्ड। उस पर क्लिक कीजिएगा, आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। और जो कि मेरे कैंडिडेट के द्वारा जो भेजा गया है वो मैं दिखा रहा हूँ कि इंस्ट्रक्शंस क्या है टाइपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो लिखा गया कि टाइपिंग टेस्ट विल बी इन इंग्लिश लैंग्वेज, यानी कि हिंदी का कोई सवाल ही नहीं उठता है। सिर्फ और सिर्फ वह उन लोगों के लिए है जो कि इंग्लिश लैंग्वेज यानी कि इंग्लिश में टाइपिंग करना जानते हैं। और टाइम दिया जाएगा 10 मिनट दिया जाएगा। और यहाँ पे कंप्लीट लिखा है 400 वर्ड्स। आप सेकेंड रूल में पढ़िएगा तो लिखा हुआ है कि 400 वर्ड्स, ठीक है। ±5% इम्प्रेशंस चल सकते हैं, ठीक है। और सैम्पल टाइपिंग टेस्ट लिंक भी दिया हुआ है, ठीक है। और जो कि रजिस्ट्रेशन वेब पोर्टल पे भी अवेलेबल है। और यदि आप टाइपिंग से जस्ट 2 मिनट पहले आपको जो है कीबोर्ड जांच करने के लिए टाइम दिया जाएगा कि आप अपने कीबोर्ड जांच कर लीजिए। और यदि आपने कह दिया कि मेरा कीबोर्ड ओके है, उसके बाद यदि आप कोई क्लेम करते हैं तो आपके क्लेम को नहीं सुनेंगे, जैसा कि इन्होंने जो है 4th रूल नंबर में लिखा है, ठीक है। 4th और 5th रूल नंबर में, ठीक है। इवैल्यूएशन जो है मार्किंग स्कीम पे किए जाएंगे। और इसके साथ जो है एग्जामिनेशन जो है, ठीक है, टेक्निकल डिस्टर्बेंस से होता है तो कैंडिडेट को जो है अगेन जो है फिर से जो है टेस्ट के लिए अपियर होना पड़ेगा। और एक बार जो है टेस्ट यदि कंप्लीट हो जाएगा तो 2 कॉपी जो है प्रिंट आउट को दिया जाएगा कैंडिडेट को, ठीक है, जो कि टाइप्ड रहेगा। और बोथ कॉपी को साइंड कर करके, ठीक है, एक कैंडिडेट को खुद अपने पास रखना होगा और दूसरा जो है वो सबमिट करना होगा। और 9th रूल नंबर है कि एनी कैंडिडेट फेलिंग टू सबमिट द साइंड कॉपी कैंडिडेचर द कैंडिडेट विल बी कैंसिल्ड। और आपको साइन करना मस्ट है, तो ध्यान रखिएगा कि जैसे ही आप टाइपिंग करके आपको जो 2 प्रिंट देंगे तो दोनों पे आप साइन कर लीजिएगा, एक अपने पास रखिएगा और एक उनको दीजिएगा, साइन मस्ट कीजिएगा। और इसके साथ जो है इन्होंने जो है 4 और रूल नियम बताए हैं कि क्लोजिंग गेट से पहले नहीं पहुंचना है, कोई भी प्रिंटेड कॉपी एडमिट कार्ड वगैरह का कैरी, हाँ, कैंडिडेट नॉट कैरिंग द प्रिंटेड कॉपी ऑफ द, बिना यानी कि विदाउट एडमिट कार्ड को हार्ड कॉपी के बिना आप चले गए, यानी कि बिना एडमिट कार्ड ओरिजिनल आईडी प्रूफ नहीं लेके आए हैं, ठीक है, कलर पासपोर्ट साइज फिक्स नहीं किए हैं, ठीक है, और जैसा सेम है रजिस्ट्रेशन में तो उनको जो है अलाउड नहीं किया जाएगा। इसके बाद कोविड प्रोटेक्शन। तो गाइस ये पूरा जो नियम था मैंने आपको बता दिया है। आप इसके टाइपिंग का मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दूंगा, जो इन्होंने दिया हुआ है एक सैम्पल के जैसा, उसका मैं दे दूंगा लिंक। आप वहां से जा करके चेकआउट कर सकते हैं कि किस तरीके के मैटर आ सकते हैं, नहीं आ सकते, मतलब किस तरीके का इनका जो सॉफ्टवेयर है वर्क करेगा। और गाइस ध्यान रखना 400 वर्ड्स ना कि कैरेक्टर इन्होंने बोले हैं, ठीक है। चूँकि जब हम कैरेक्टर की बात करते हैं तो वहाँ पे 10,500 के डिप्रेशन की बात होती है, लेकिन इन्होंने 10,500 के डिप्रेशन की बात नहीं किया। इन्होंने सीधे सीधे लिखा है कि 400 वर्ड्स, ठीक है, यानी कि आपको 400 वर्ड्स टाइप करना है, ठीक है। तो इस चीज़ को गाइज आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और यदि आपको हमारे इन्फॉर्मेशंस और डिक्टेशंस पसंद आ रहे हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और यदि आपकी कोई क्यूरीज़ है, सजेशंस है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर लिखिए। धन्यवाद।